बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल हैं आप सबके। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे, और अल्लाह से दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। तो आज जो है मैं बना रही हूँ कचालू की सब्ज़ी, जो बहुत ही सिंपल और मिक्स मसाले में मैंने बनाई है। अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन लाज़मी प्रेस करें। तो चलें शुरू करते हैं। तो चले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक हांडी मैंने मिट्टी की हांडी ली है, और यहाँ पे मैं अभी तकरीबन 3 से 4 बड़े चम्मच जो है मैं ऑयल डाल रही हूँ, और एक दरमियानी साइज़ की प्याज डालूँगी। प्याज को ब्राउन कर लेंगे। यहाँ पे हल्का सा ब्राउन हो चुका है, कलर चेंज हो चुका है प्याज का। तो यहाँ पे अभी डाल दूँगी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। 1 चम्मच मैंने भर के डाला है। तकरीबन 2 से 3 सेकंड जो है अदरक और लहसुन को जो है पकाएंगे। और फिर यहाँ पे अभी मैं ले लूँगी 2 टमाटर मैंने लिए हैं, छोटे साइज़ के हैं, ये दरमियाने साइज़ के हैं। तो अभी इस तरह मैं इनको कटिंग कर रही हूँ। फिर ऊपर से जो है इसकी स्किन छिलका मैं उतार दूँगी। अब इसमें टमाटर मैं डाल रही हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ऊपर से कवर कर दूँगी, तो फिर स्किन जो है इसकी हट जाएगी टमाटर की। यहाँ पे डाल रही हूँ मैं 1 चम्मच मैंने नमक लिया है, और ये मिक्स मसाला है। मिक्स मसाले का मतलब है कि इसमें हल्दी और जो है धनिया पाउडर, इसमें गरम मसाला भी मिक्स है, इसमें अनारदाना भी है, कलौंजी भी है इसमें। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और ये जो है यहाँ पे डाल रही हूँ गरम मसाला, और ये चंद हरी मिर्चें हैं। ये मिक्स मसाले ही हम लोग तकरीबन घर में सालन में मिक्स मसाला ही इस्तेमाल करते हैं। कभी रेसिपी बता दूँगी। यहाँ पे अभी मैं डाल रही हूँ मिक्स मसाला, और यहाँ पे नमक मैंने लिया है 1 चम्मच मैंने ली है छोटी। और यहाँ पे गरम मसाला और हरी मिर्चें भी मैंने डाल दी हैं। गरम मसाला जो है वो मैंने आधी चम्मच डाली है। फिर आखिर में जो है जब पक जाएगी, तैयार हो जाएगी, तो फिर इसमें डाल दूँगी। यहाँ पे देखिए मसाला बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हो चुका है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब इसमें यहाँ पे मैंने हल्का सा बॉईल किया है कचालू को, अब इसमें डाल रही हूँ। कचालू यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं, और थोड़ा सा इसमें पानी डाल दूँगी। अगर आप ड्राई खुश्क खाना चाहते हैं तो पानी ना डालें, इतना ही काफ़ी है। लेकिन हम लोग थोड़ा पतला खाते हैं, तो इस वजह से मैं आपको बता रही हूँ। ये इस तरह से थोड़ी थोड़ी जो है वो कहते हैं कि शोरबा लोत भी कहते हैं हम लोग, शोरबा होना चाहिए। तो यहाँ पे अभी मैंने मेथी डाली है, और हरा धनिया भी मैंने डाल दिया है। यहाँ पे गरम मसाला थोड़ा सा मैं फिर डाल रही हूँ। तो बहुत ही मज़े की जो है कचालू तैयार हैं। घर में ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर लाजमी करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक अल्लाह हाफिज़।